बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल टेकमैन अली। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कि डीसी इन्वर्टर एसी के अंदर अक्सर लोगों को जो है गैस इश्यूज आ जाते हैं, गैस की प्रॉब्लम होती है। और मार्केट में जो है आपको पता है कि गैस चार्ज करने के जो है वो बहुत ज़्यादा पैसे चार्ज किए जाते हैं। तकरीबन आप समझ लें 4,500 5,000 रुपये तक गैस चार्ज करने के ले लिए जाते हैं। जबकि इसमें गैस चार्ज करना जो है बहुत ही आसान काम है। अगर आप ख़ुद भी अपने पास छोटे से जो है इसका कुछ सामान अपने पास रख लें, थोड़ा बहुत सामान, एक आपको इस तरह का गेज चाहिए होता है जिससे कि आप गैस को जो है एक साइड से जो है आप जो है उसमें लगा देते हैं गैस सिलेंडर के अंदर एक पाइप, और एक पाइप जो है आपके जो एसी का जो चार्ज करने का जो जहाँ से पॉइंट होता है उसमें आप लगा देते हैं इसको। सेक्शन के अंदर सेक्शन पाइप जो होता है उसमें लग जाता है जा कर के पॉइंट में। अच्छा जी, डीसी इन्वर्टर का जो एसी होता है उसके साथ आपको करना ये पड़ता है कि आपको जो है एक इस तरह का ये लेना पड़ता है, जो नोज़ल है ये इस तरह की चाहिए होती है ताकि ये आपके डीसी इन्वर्टर में लगती है। इसमें जो हमारी जो गेज के अंदर जो लगी हुई है ये आपको नज़र आ रही होगी, इस तरह की नोज़ल जो चाहिए होती है। इसको हम इस पाइप के आगे यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं इस तरह से। और ये अगर नहीं होगी तो इसका जो साइज़ होता है यही आपके जा कर के डीसी इन्वर्टर एसी के पॉइंट पे जो है जहाँ से आप गैस चार्ज करते हैं वहाँ पे ये फिक्स होता है। तो ये मार्केट से मिल जाता है 100-150 रुपये का बासानी, किसी भी एसी पार्ट्स की शॉप से आप जा कर के ले लें। अच्छा, इसी तरह से होता ही है कि जो थोड़ी बहुत अगर आपको गैस फिल करनी होती है तो एक बॉटल्स आपने देखा होगा गैस की R410 की, या आपकी जो है R32 की गैस की बॉटल्स मिलती हैं स्नोफ्लेक्स वगैरह के नाम से मार्केट में। वो आपको 1000 से 1200 रुपये की मैक्सिमम मिल जाती है। उसमें तो खैर गैस की क्वांटिटी कम होती है, तकरीबन आप समझ लें कि तकरीबन आपकी एक पाव के करीब जो है गैस उसमें होती है आपकी, यानी कि 250 ग्राम्स के ऑलमोस्ट जो है आपकी गैस उसमें होती है। उससे बेहतर ये है कि अगर आपके पास सिलेंडर मौजूद है, जैसे कि मैंने एक ये घर में अपने पास रखा हुआ है गैस सिलेंडर, इस तरह का आप सिलेंडर ले लें, उसको आप मार्केट से रिफ़िल करवा सकते हैं। वेट के हिसाब से रिफ़िल कर देते हैं। वेट के हिसाब से आपको गैस अगर आप 410 की लेते हैं या R432 की भी लेते हैं गैस, प्राइसेस सेम ही होती हैं। जबकि मार्केट में जो है गलत बयानी की जाती है और गैस फिल करने वाले अमूमन ये कहते हैं कि जी जो इन्वर्टर एसी की गैस है वो नॉर्मल फ्रिज की गैस से R32 से R410 की कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, जबकि ऐसा नहीं है। दोनों की गैस की कॉस्ट ऑलमोस्ट सेम ही है और सेम ही होती है। आप किसी भी गैस वाले जो है उसके पास चले जाएं, अपना जो मार्केट के अंदर बैठे में हैं, आपके हर मोहल्ले में बैठा होता है एक मार्केट में जो कि गैस बेच रहे होते हैं, एसी के पार्ट्स वगैरह बेच रहे होते हैं, वहाँ आप जाएं, आपको तोल के हिसाब से गैस मिल जाती है। एम्प्टी सिलेंडर आप लेकर के जाएंगे, पहले वो आपसे एम्प्टी सिलेंडर का वेट करेगा वेइंग स्केल के ऊपर। उसके बाद वो आपसे पूछेगा जनाब आपको कितने केजी गैस चाहिए। 1 टन के डीसी इन्वर्टर के अंदर जो है हमें गैस जो मैक्सिमम जो फुल गैस चाहिए होती है वो हमारी 1.5 केजी की गैस होती है। अच्छा जी, अब आपने होता ये है कि कुछ एसियों के अंदर जो है प्रेशर बहुत कम होता है। अभी मैं आपको प्रैक्टिकल तो नहीं दिखा रहा, मैं आपको बेसिक चीज़ें ये समझा रहा हूँ कि किस तरह आप खर्चे से बच सकते हैं और उसमें क्या क्या बेसिक चीज़ें हैं। फिर आने वाली वीडियो में आपको प्रैक्टिकली भी करके हम दिखाएंगे। तो अभी जो है टॉपिक वो ये है कि अब आपने जनाब गैस परचेज़ करनी है, तो एम्प्टी सिलेंडर आप ले गए, उसने वेट कर लिया। अब आपने जो है उसे कहा कि भाई मुझे जो है 1.5 केजी आप गैस दे दें। तो 1.5 केजी की जो गैस की कॉस्ट है, चाहे वो R410 हो, चाहे वो आपकी R32 हो, 1250 1300 मैक्सिमम 1400 रुपये केजी गैस मिल जाती है। और नॉर्मली हमारे यहाँ जो बातें लोग करते हैं जी, हम अमेरिकन गैस डालते हैं और ये गैस डालते हैं, मेजॉरिटी लोग चाइना की ही गैस फिल करते हैं और चाइना की गैस से कुछ नहीं होता। आपके जो है नॉर्मली एसीज़ के अंदर वही गैस रिफ़िल की जाती है, चाइनीज़ गैस जो आ रही होती हैं वही डाल के देते हैं। चाइनीज़ गैस में हाँ ये कह सकते हैं क्वालिटी होती है, 100-200 रुपये के फ़र्क से अच्छी बुरी गैस है। तो आप दुकानदार को जाकर के कह देंगे भाई जो चाइना की अच्छी गैस है थोड़ी बेहतर क्वालिटी की वो दे दे, तो वो आपको 1200 से 1400 रुपये केजी के हिसाब से मिल जाती है। अच्छा, अब होता ये है कि जब हमारा एसी नॉर्मली कूलिंग नहीं कर रहा होता बाज़ दफ़ा, और हमारे जो है आपने देखा होगा सेक्शन पाइप पे, डिस्चार्ज पाइप के ऊपर जो है बर्फ़ आना शुरू हो जाती है, तो वो गैस का प्रेशर कम होता है। जब हमारा प्रेशर जो नॉर्मली 1 टन के एसी का जो गैस प्रेशर होता है वो 60 to 70 PSI होता है, और अगर वो 50 PSI के ऊपर प्रेशर चला जाता है तो आपकी बर्फ़ जमना शुरू हो जाती है, या 50 से बिलो हो जाता है तो बर्फ़ आना शुरू हो जाती है। उससे होता ये है कि आपका एसी जो है एम्पेयर्स भी ज़्यादा लेने लगता है, जिससे कि बिजली का खर्चा आपका बढ़ जाता है। बिजली के खर्चा आपका गैस कम होने से कूलिंग भी नहीं होती और बिजली भी ज़्यादा कंज्यूम करना शुरू कर देता है, एसी ज़्यादा एम्पेयर लेना शुरू कर देता है। तो हमेशा आपको चाहिए ये कि बजाय कि उसको इस तरह से चलाने के, उसमें गैस को अपना प्रॉपर तरीके से फिल करके रखें, उसके प्रेशर को प्रॉपर फुल करके रखें।
तो आप जो है बाज़ दफ़ा आप जब आप गैस इतनी ले लेते हैं, आप हाफ़ केजी भी गैस परचेज कर सकते हैं। बाज़ दफ़ा आपकी रिक्वायरमेंट होती है कि आपकी गैस आधा पाव से भी कम डलती है, यानी कि आपकी 1.2 ग्राम्स, 2.5 भी नहीं 1.25 ग्राम्स आपकी गैस की नीड होती है। वो आप गैस डालते हैं तो उसी से आपकी गैस पूरी हो जाती है और कूलिंग करने लगता है आपका एसी प्रॉपर तरीके से। और बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपको 200 ग्राम गैस डालनी पड़ जाती है, 150 ग्राम गैस डालनी पड़ जाती है। तो आप इस तरह के गेज मीटर से प्रेशर लगा करके चेक कर सकते हैं। जब आप इसको अपने चार्ज करने वाले सेक्शन के ऊपर वहाँ पे लगाएंगे आप उसको, तो जनाब उससे आपको पता चल जाएगा कि आपके इसमें गैस कितनी है। इस वॉल्व को हम थोड़ा सा यहाँ से खोलते हैं लगाने के बाद, और वो प्रेशर यहाँ पे इस मीटर के ऊपर कांटे पे आपको प्रेशर नज़र आ जाएगा कि आपका प्रेशर 50 है, 50 से बिलो है, 60 है, कितना है। अगर आपका 50 से बिलो आ रहा है या 50 है तो प्रेशर ऑब्वियस कम है। तो आप इसको थोड़ा थोड़ा सा जो है सिलेंडर के साथ लगा के आहिस्ता आहिस्ता गैस को खोलेंगे, बंद करेंगे, खोलेंगे, बंद करेंगे, और उसके बाद आप प्रेशर को अपने चेक करते जाएंगे। जब आपका एसी फुल रनिंग में आ जाता है तो वो आपको फुल प्रेशर दिखा रहा होता है कि इसका प्रेशर इस वक्त कितना इसमें मौजूद है। अगर आपका एसी जो है 70 PSI के ऊपर आ गया है तो उसका प्रेशर बिल्कुल प्रॉपर हो गया है, कूलिंग से भी आइडिया हो जाएगा, और आपकी जो है सेक्शन और डिस्चार्ज लाइन से जो है आपकी बर्फ फट जाती है और आपको अंदाज़ा हो जाता है कि हमारी एसी की गैस फुल हो गई है। तो जनाब ये इतना बड़ा खर्चा नहीं है, आप 500 से 600 रुपये में मैक्सिमम अपने एसी की गैस को फुल करके आप अपनी कूलिंग का मज़ा ले सकते हैं। आपको इतने बड़े बड़े खर्चे करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में जिस तरह से आपसे पैसे चार्ज किए जाते हैं गैस के बहाने से, और लीकेज भी आपकी हो रही होती है और वो गैस भर करके चला जाता है, एसी वाला गैस चार्ज करके चला जाता है, आपको प्रॉपर तरीके से नहीं बताता। होता ही है कि 1 से 1.5 महीने के बाद, 2 महीने के बाद आपकी गैस दोबारा लीक हो जाती है, माइनर लीकेज होती है। हाँ, उसको चेक करने का तरीका ये है कि हमेशा अपनी सेक्शन और डिस्चार्ज लाइन के ऊपर या अपने एसी के इनर को खोल कर उसके अंदर जो है उसका जो कॉइल होता है उसके ऊपर आप चेक कर लें कि अगर ऑयल कहीं आया हुआ है, ऑयली हो रहा है, आपका बाहर से कोई पाइप या आपका अंदर से जो इनर का जो आपका मैंने आपको बताया जो कॉइल है उस पर अगर कहीं चिकनाहट आपको महसूस हो रही है, ऑयली हो रहा है, तो वहाँ से आपकी गैस लीक है। फिर आपको ज़रूरी ये होता है कि आपको जनाब उस जगह की लीकेज बंद करवानी पड़ती है, उसकी ब्लेजिंग होती है, ब्रेजिंग करवानी पड़ती है आपको। ब्रेजिंग कराने के लिए जो है आपको फिर किसी टेक्नीशियन को ही बुलाना पड़ता है, ज़ाहिर है वो तो आप नहीं कर सकते क्योंकि वो गैस के थ्रू जो है वेल्डिंग के थ्रू किया जाता है उसको, और उसके लिए आपको बंदा बुलाना पड़ता है। तो अगर आपकी लीकेज नहीं है और वैसे ही कहीं जगह किसी जगह से आपका कोई वॉल लूज़ होने की वजह से जो है, जो कि आपका जहाँ से आप गैस फिल करते हैं उससे कहीं से आपकी गैस लीक हो गई है, तो उसको आप जो है फिल करके इस तरीके से अपनी कूलिंग को मेंटेन कर सकते हैं। सफाई का ख्याल रखा करें, फ़िल्टर्स वगैरह इसके प्रॉपर तरीके से साफ़ किया करें ताकि आपके जो है कॉयल कंडेंसर वगैरह जो है आपका चोक ना हो। तो ये थी हमारी छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर हमारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके लाइक सब्सक्राइब करने से हमारी मोटिवेशन बढ़ती है अपने आने वाली वीडियोज़ में आपके लिए इसी तरह से नई नई अपडेट्स लेकर के आते रहते हैं। टेक मैन अली की जानिब से मोहम्मद अली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।